A very good morning to all you students. Once again, we are coming to introduce of new topic of class 11 accountancy. As you know very well, in the last few videos, we discussed the few adjustment and very important adjustment related to the preparation of the financial statement of sole proprietor. You can see that when we are talking about the financial statement of sole proprietorship, so it includes the three statement: trading account, PL account and balance sheet. Okay. And when we are talking about the adjustment, so you can see that a lots of adjustment are available in the field of the preparation of the financial statement of sole proprietorship, like a closing stock, outstanding expense, prepaid expense, accrued income, advance income, interest on capital, interest on drawing, manager's commission, abnormal loss, normal loss, goods distributed as free sample, goods given away as a free sample. So you can see that a lots of adjustment are there, as well as the depreciation, provision for bad debts, provision for discount on debtor, etc. So now we will move to the next part of this chapter, that is in practical problem. In the last video, we solve a one practical problem. On the basis of the last practical problem, let's we revise the last practical problem, how sole proprietor prepared the trading account, PL account, as well as in this video we prepared the balance sheet of such question. And you can see that how sole proprietor prepared its balance sheet and show its assets and liability in the balance sheet of the sole proprietor. And thereafter we will take the new question by which we can easily understand the concept of the adjustment while we prepare the financial statement of sole proprietor. So let's start the today's video. The question is: from the following balances extracted from the books of Messrs. Raj Chakravarti on 31st March 2020, you are requested to prepare the trading and profit and loss account and a balance sheet as on that date. So the information is: opening stock 20,000, purchase and sales 80,000, 1,60,000. Return 400 and 1200, wages 12,000, dock and clearing charges 8,000, lighting 1,000, miscellaneous income is at 12,000, rent 4,000, capital 80,000, drawing 4,000, debtor and creditor 12,000 and 14,000 respectively, cash 6,000, investment 12,000, patent 8,000, land and building 8,000, donation and charity 86,000, sales tax collected 2000 and furniture 22,600, and the total of the trial balance of the debit side is 2,73,200 and in the credit side 2,73,200. So the additional information, which is also known as an adjustment, the adjustment number one is: closing stock was rupees 4000, interest on drawing at the rate of 7% and interest on capital at the rate of 5%. Land and machinery is depreciated at 5%. Okay, so the next adjustment in unexpired rent 200, interest on investment at the rate of 6%, charge depreciation on furniture by 5%. So you know very well, in this question first of all we prepare the trading account. Sabse pehle hum log kya banayenge? Trading account. और जब भी कोई क्वेश्चन में ट्रेडिंग प्रॉफिट एंड लॉस एंड बैलेंस शीट साथ में बोलता है बनाने के लिए, सो यू हैव टू प्रिपेयर दी ट्रेडिंग अकाउंट एंड प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट कंबाइनली, एंड आप हेडिंग में लिखोगे ट्रेडिंग एंड प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट ऑफ जिसका भी नाम हो, जिसका भी आप बना रहे हो. तो आप इस क्वेश्चन में बना रहे हो मैसर्स राज चक्रवर्ती, और कब बना रहे हो? 31st मार्च फॉर दी ईयर ended 31st March 2020 and the format is, this is in format, you know very well, particulars amount. So first of all, in the trading account we write down the opening stock, but in this question you have to care about the adjustment, given adjustment. जैसे एडजस्टमेंट दिया है क्लोजिंग स्टॉक, सो उसको कहा लिखेंगे बैलेंस शीट के एसेट्स में एंड ट्रेडिंग के क्रेडिट में. इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग
ये क्या करेंगे, पहला इसका इफेक्ट पड़ेगा प्रॉफिट एंड लॉस के क्रेडिट में, दूसरा इफेक्ट पड़ेगा कैपिटल में से माइनस इंटरेस्ट और कैपिटल गिवन है, तो प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में और कैपिटल में यस प्लस, एंड लैंड एंड बिल्डिंग डेप्रिशिएशन करना है तो पीएल के डेबिट में और लैंड एंड बिल्डिंग में से डेप्रिशिएशन की वैल्यू को डिडक्ट कर दीजिए। नेक्स्ट एडजस्टमेंट इज इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट पीएल के क्रेडिट में एंड बैलेंस शीट के एसेट्स में, एंड अनएक्सपायर्ड रेंट ये प्रीपेड रेंट होता है तो उसको हम लोग क्या करेंगे रेंट में से माइनस कर देंगे पीएल अकाउंट में और इसे बैलेंस शीट के एसेट्स में शो करेंगे, एंड डेप्रिशिएशन लगाना है फर्नीचर में सो इट विल बी शोन इन द डेबिट साइड ऑफ द पीएल अकाउंट एंड इट विल बी डिडक्टेड फ्रॉम द फर्नीचर इन द एसेट साइड ऑफ द बैलेंस शीट। सो पहले आप जितने भी एडजस्टमेंट गिवन होंगे क्वेश्चन में आप उन सब का इफेक्ट अपने मन में सोच लेना या कहीं इंडिकेट कर देना इन द पेपर डॉट लगा के। सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी राइट डाउन द ओपनिंग स्टॉक, सो व्हाट इज द अमाउंट ऑफ ओपनिंग स्टॉक, ओपनिंग स्टॉक इज 20,000 ओके, एंड देयर आफ्टर वी राइट डाउन द परचेज, एज यू नो वेरी वेल परचेज की वैल्यू है 80,000 एंड परचेज रिटर्न उसमें से क्या होता है माइनस, सो परचेज रिटर्न विल बी अ 1200, सो परचेज रिटर्न आपका कितना है 1200 है उसको माइनस करेंगे और क्रेडिट साइड में क्या लिखेंगे बाई सेल्स, सेल्स की वैल्यू है 160 और माइनस करेंगे रिटर्न, इसको बोलेंगे सेल्स रिटर्न एंड सेल्स रिटर्न की वैल्यू है 400, सो नेट परचेज इज 78,800 एंड नेट सेल्स इज 1,59,600, सो नेट परचेज इज गिवन नेट सेल्स इज गिवन ओके। नाउ वी आर मूविंग टू द डायरेक्ट एक्सपेंस एंड डायरेक्ट एक्सपेंस में कौन कौन से एक्सपेंस इज गिवन, एक्सपेंस है पहला वेजेस इज 12,000 एंड डॉक एंड क्लियरिंग चार्जेस, और दोनों पे कोई एडजस्टमेंट नहीं है, डॉक एंड क्लियरिंग चार्जेस, सो वेजेस विल बी अ 12,000 एंड डॉक एंड क्लियरिंग चार्जेस इज 8,000 और कोई भी डायरेक्ट एक्सपेंस इज नॉट गिवन इन दिस क्वेश्चन, सो यू कैन सी दैट इन द क्रेडिट साइड ऑफ द ट्रेडिंग अकाउंट हम क्या लिखते हैं क्लोजिंग स्टॉक, सो द क्लोजिंग स्टॉक अमाउंट ऑफ द क्लोजिंग स्टॉक विल बी अ 4,000 ओके, सो दिस इज एन डेबिट एंड दिस इज एन क्रेडिट। और आप हम लोग क्या करेंगे जब सारा डेबिट ट्रेडिंग अकाउंट बनाने के बाद हम लोग क्या करते हैं ग्रॉस प्रॉफिट एंड ग्रॉस लॉस कैलकुलेट करते हैं, सो इस साइड जब ऐड किया तो वी फाइंड आउट 1,63,600, इधर भी कितना आना चाहिए 1,63,600 और उसके बाद आप फाइंड आउट करोगे ग्रॉस प्रॉफिट, ग्रॉस प्रॉफिट सीधी ओके। क्या किया आपने क्रेडिट ऐड किया और डेबिट में से डिडक्ट किया, क्रेडिट ऐड किया तो सीधे सीधे देख रहा है 1,63,600 और इधर ऐड करोगे तो कितना आ रहा है 98,800 12,000 1,10,800 एंड 8,000 इज 1,18,800 1,18,800 0,0,8 4 5 में 7 या 4, सो द ग्रॉस प्रॉफिट इज 44,800 यस वी आर करेक्ट, सो द ग्रॉस प्रॉफिट इज 44,800। काइंडली नोट डाउन द सॉल्यूशन ऑफ द ट्रेडिंग अकाउंट इन योर कॉपी प्रॉपरली बिकॉज ऑफ अभी बहुत सारी चीजें मैं प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में इंक्लूड करनी है एंड वी नीड अ लॉट्स ऑफ स्पेस ओके, सो दिस इज एन ट्रेडिंग अकाउंट, आफ्टर प्रिपरेशन ऑफ द ट्रेडिंग अकाउंट देयर आफ्टर वी विल मूव टू द प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में हम लोग क्या करते हैं फर्स्टली वी राइट डाउन द ग्रॉस प्रॉफिट इज 44,800 जो ये ग्रॉस प्रॉफिट सीडी है इसको हम लोग लिखेंगे ग्रॉस प्रॉफिट बीडी, एंड नाउ वी आर डेबिटेड ऑल द इनडायरेक्ट एक्सपेंस इन द डेबिट साइड ऑफ द पीएल अकाउंट एंड क्रेडिटेड ऑल द इनडायरेक्ट इनकम्स। So,
If you are talking about the quotients, so we can say that in the quotient, the first indirect expense is lighting 1000. So two lighting. Next is miscellaneous income is 12,000. Next is rent received. Rent is received. So by rent. But you know very well, rent पर हमारा क्या है? Adjustment है. कितना rent पे adjustment है? रेंट मिला 4000 जिसपे अनएक्सपायर्ड रेंट कितना है 200. सो 4000 में से माइनस करेंगे अनएक्सपायर्ड रेंट 400. सो नाउ नेट रेंट जो आपका करेंट ईयर का है वो 3600. बिकॉज ऑफ 400 जो रेंट आपको मिला है वो आपको अनएक्सपायर्ड है, यानी कि नेक्स्ट ईयर से रिलेटेड है, वो प्रीपेड है, एडवांस कह सकते हैं. नेक्स्ट विल बी अ कैपिटल ड्रॉइंग डेटर क्रिएटर कैश इन्वेस्टमेंट पेटेंट नो डोनेशन एंड चैरिटी इट विल बी डेबिटेड इन द पीएल अकाउंट. सो नेक्स्ट इज डोनेशन एंड चैरिटी. सो डोनेशन एंड चैरिटी विल बी 86,000. डोनेशन एंड चैरिटी इज 86,000. सॉरी फॉर द कैलकुलेशन, इट इज एन 1200 एंड the next one is an adjustment because एक बचा sales tax collected. So the sales tax collected will be shown in the liability side of the balance sheet. ये बात याद रखना है, sales tax अगर हम collect करते हैं, चाहे वो GST collect करें, चाहे वो IGST collect करें, अगर collect करेंगे तो it will be shown in the liability side of the balance sheet. If we paid the any kind of tax, so it will be shown in the asset side of the balance sheet. So मुझे लगता है कि हमारा PL account का जो trial balance का item था वो खत्म हो गया है. Now we are moving to the adjustment. सबसे पहला adjustment है interest on drawing. So we write down the interest on drawing. So interest on drawing कितना percent दिया है? 7%. And drawing will be a drawing है आपका 4000. तो 4000 का 7%. 4000 का 7% कितना आएगा? 280. ओके यस, 4000 का 7%. एंड नाउ इंटरेस्ट ऑन कैपिटल इट विल बी शोन इन द डेबिट साइड ऑफ द पीएल अकाउंट. सो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल विल बी अ कितना परसेंट बोला है? अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन इंटरेस्ट ऑन कैपिटल विल बी अ 5% एंड द कैपिटल इज 80,000. 80,000 का 5% कितना आएगा? 4000. And now next, according to the question, the next information is land pe depreciation lagana hai, interest on investment 6% se hai, aur unexpired rent hai aapka 2000 jo 200 aapne include kar liya, and depreciation lagana hai furniture pe. Ye sari cheeze aapko show karni hai. Okay. सो एडजस्टमेंट वन बाय वन एडजस्टमेंट पे डिस्कस करते हैं. पहला है आपका लैंड एंड बिल्डिंग. सो डेप्रिसिएशन लगाना है आपको लैंड एंड बिल्डिंग पे, और एक डेप्रिसिएशन लगाना है आपको फर्नीचर पे. सो लैंड एंड बिल्डिंग पे आपको डेप्रिसिएशन लगाना है 5% एंड लैंड एंड बिल्डिंग इज 86,000. तो 86,000 का 5% एंड फर्नीचर कितने का है? 5% फर्नीचर पे लगाना है. एंड द वैल्यू ऑफ द फर्नीचर इज अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन इज फर्नीचर की वैल्यू है 22,600. इसका 5%. सो आपका वैल्यू आ जाएगा डेप्रिसिएशन फर्नीचर पे 1,130 एंड लैंड एंड बिल्डिंग की वैल्यू आ जाएगी 4,300. ठीक है, और एक एडजस्टमेंट और बचा इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट. ये आएगा 720. इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट जो है वो किस पे कैलकुलेट होता है? इन्वेस्टमेंट पे. इन्वेस्टमेंट की जो भी वैल्यू होगी
उसका 6% आपको कैलकुलेट करना था और इन्वेस्टमेंट की वैल्यू है आपकी दैट इज एन 12,000 12,000 का 6% निकालो फटाफट तो ये आ जाएगा 720 ओके आप क्रेडिट साइड ऐड कर लो और डेबिट साइड भी ऐड कर लो रफ में जो वैल्यू ज्यादा होगी अगर ये वैल्यू ज्यादा है तो प्रॉफिट ये वैल्यू ज्यादा है तो लॉस सो अकॉर्डिंग टू माई ऑब्जर्वेशन वी फाइंड आउट इस पोर्शन में क्या आ रहा है नेट प्रॉफिट एंड नेट प्रॉफिट विल बी ट्रांसफर टू द कैपिटल अकाउंट क्रेडिट साइड पर टोटल आ रहा है 61,600 जो दोनों साइड आना चाहिए और जब मैंने डिफरेंस निकाला सो वी फाइंड आउट द नेट प्रॉफिट अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन इज 49,970 तो मैंने क्या किया सारे डायरेक्ट एक्सपेंस को डेबिट किया और एडजस्टमेंट में जो चीजें गिवन थी जैसे पहली चीज गिवन थी दैट इज एन इंटरेस्ट ऑन कैपिटल इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग अनएक्सपायर्ड रेंट इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट और हमने शो किया डेप्रिशिएशन लैंड एंड बिल्डिंग एंड फर्नीचर सो प्लीज नोट डाउन पीएल अकाउंट इन योर कॉपी प्रॉपरली क्रेडिट साइड का टोटल आया पीएल अकाउंट का 61,600 डेबिट में कम आया जितना कम आया 49,970 इट विल बी नोन एज एन नेट प्रॉफिट ट्रांसफर टू कैपिटल अकाउंट ओके सो नाउ वी आर मूविंग टू द बैलेंस शीट सो यू कैन सी दैट हाउ वी विल प्रिपेयर द ट्रेडिंग अकाउंट एंड पीएल अकाउंट सो यू कैन सी दैट इसमें कुछ एडजस्टमेंट ये थे जिन्हें हमने ट्रेडिंग अकाउंट एंड पीएल अकाउंट में शो किया जैसे आप देख रहे हो क्लोजिंग स्टॉक सो क्लोजिंग स्टॉक को हमने कहां शो किया इन द क्रेडिट साइड ऑफ द ट्रेडिंग अकाउंट और इसको और कहां शो करेंगे बैलेंस शीट के एसेट में शो करेंगे देयर आफ्टर द नेक्स्ट एडजस्टमेंट इज इंटरेस्ट ऑन कैपिटल एंड इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग सो ये जो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल है और ये इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग है ये इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग को हमने क्रेडिट में शो किया और इंटरेस्ट ऑन कैपिटल को हमने डेबिट में शो किया इन द पीएल अकाउंट और इंटरेस्ट ऑन कैपिटल यही बैलेंस शीट में जाकर क्या हो जाएगा एड और इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग कैपिटल में जाकर माइनस The next adjustment, as you can see that is in depreciation. So, depreciation charge on land and building and furniture. So, मैंने क्या किया पहले land and building की value कितनी 86,000 उसका 5% calculate किया 4,300 and furniture की value थी 22,600 और उसका percentage था 5% calculate किया. So, according to the question, मैंने depreciation charge किया and और depreciation को we will put on the debit side of the PL account. And this value deducted from the related assets. जैसे land and building में depreciation कितना लगा 4,300. तो जब balance sheet बनाएंगे, तो उसके asset side में 86,000 में से 4,300 को हम deduct करेंगे. Same as it is, furniture के case में भी यही करेंगे. Furniture की value है 22,600, उसमें से minus करेंगे 1,130 और उसमें से उसको deduct कर देंगे. And balance amount will be shown in the asset side of the balance sheet. And You can see that the next adjustment is unexpired rent. Unexpired rent क्या है? ये advance income होती है जैसे आपको rent मिला 4,000 out of them 400 is related to the next year. So उसको हम लोग पहले क्या करेंगे? Related income में से minus करेंगे and secondly it will be shown in the liability side of the balance sheet. ये मैं इसलिए बना रहा हूँ कि when we prepare the balance sheet of this question, so आपको कोई problem ना हो. हो सकता है कि आप ये balance sheet खुद ही prepare कर लें. Okay? And next one is the interest on investment. इन्वेस्टमेंट पे आपको इंटरेस्ट मिलना था 6% इन्वेस्टमेंट कितना था 12,000 इन्वेस्टमेंट को कहां दिखाओगे एसेट्स पे तो उस पे जो इंटरेस्ट मिलना था इट विल आल्सो शोन इन द एसेट साइड ऑफ द बैलेंस शीट और सेकेंडरी इट विल अफेक्ट द क्रेडिट साइड ऑफ द प्रॉफिट एंड लॉस ओके सो आई होप इट इज क्लियर फॉर यू एंड आफ्टर दैट हमने ये सारी क्रेडिट वाली आइटम्स को ऐड किया और डेबिट वाले आइटम्स को डिडक्ट किया एंड वी फाइंड आउट द नेट प्रॉफिट 49,970 इसको ऐड किया फाइंड आउट 61,600 और उसमें से ये सारी वैल्यूज को डिडक्ट किया एंड आफ्टर दैट वी फाइंड आउट इन 49,970 एज अ नेट प्रॉफिट ट्रांसफर टू द कैपिटल अकाउंट ओके सो आई होप इट इज क्लियर फॉर यू प्लीज मेक अ प्रॉपर नोट्स इन योर कॉपी और सारे एडजस्टमेंट को वन बाय वन नोट कर लो सो नाउ वी हैव टू प्रिपेयर द बैलेंस शीट ऑफ मैसर्स राज एज अ 31st March 2020 एज यू नो वेरी वेल इन द लेफ्ट हैंड साइड We show the liabilities and in the right hand side we show the assets of the business. So this is in format of the balance sheet of sole proprietorship. First of all we write down the capital in the liability side of the balance sheet
एंड अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन इज कैपिटल इज 80,000. सो उसको हम उसमें क्या करेंगे, राइट आउट कर देंगे कैपिटल को. एंड कैपिटल में हम क्या क्या ऐड करते हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल वी ऐड द नेट प्रॉफिट इन द कैपिटल. एंड अकॉर्डिंग टू द प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट द प्रॉफिट इज 49,970. एंड इफ देयर इज एनी काइंड ऑफ ड्रॉइंग तो उसको हम लोग क्या करेंगे, माइनस. इफ देयर इज एनी काइंड ऑफ इंटरेस्ट ऑन कैपिटल तो उसको हम ऐड करेंगे, और इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग को क्या करेंगे, माइनस करेंगे. Because of you know very well, इस क्वेश्चन में इंटरेस्ट ऑन कैपिटल एंड इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग आर गिवन एज एन एडजस्टमेंट. दैट्स व्हाई द ड्रॉइंग विल बी अ 4,000 हम डिडक्ट करेंगे एज एन ड्रॉइंग. एंड इंटरेस्ट ऑन कैपिटल इज 4,000, ड्रॉइंग इज 4,000 एंड इंटरेस्ट ऑन कैपिटल इज 4,000. एंड इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग विल बी अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन इज 280. सो उसको डिडक्ट कर लेंगे. So now this is an opening capital, and now after adding the net profit, deducting drawing, adding interest on capital and deducting the interest on drawing, the closing capital of the business is 129,690. Okay, and in the liability side, you know very well, hum kya write down karenge, that is unexpired rent. Unexpired rent matlab wo rent jo hume advance mein mil chuka hai. कितना रेंट हमें एडवांस में मिला था, दैट इज एन 200 अकॉर्डिंग टू द एडजस्टमेंट. एज वेल एज द सेल्स टैक्स कलेक्टेड, यू नो वेरी वेल कोई भी टैक्स अगर हम रिसीव करते हैं तो इट विल बी अ लायबिलिटी ऑफ द बिजनेस, और अगर हम कोई टैक्स पे करते हैं तो इट विल बी एन एसेट्स ऑफ द बिजनेस. सो सेल टैक्स इज अ 2,000, तो उसको हम लोग क्या करेंगे, लायबिलिटी साइड में शो करेंगे. एंड द क्रेडिटर इन दिस पोर्शन, द वैल्यू ऑफ द क्रेडिटर विल बी अ 14,000. So that's all. This is the liability side of the Messrs. Raj. Now we have to move the asset side of the balance sheet. Asset side में हमें क्या-क्या show करना है? First of all, the assets is fixed tangible asset, that's in furniture. Furniture की value कितनी given थी? Question में given थी 22,600. एंड अकॉर्डिंग टू द एडजस्टमेंट हमें डेप्रिशिएशन चार्ज करना था फर्नीचर पे एट द रेट ऑफ 5% के हिसाब से. सो द डेप्रिशिएशन इज 1,130. सो 22,600 में से 1,130 डेप्रिशिएशन माइनस करोगे, सो वैल्यू इज 21,470 इन क्लोजिंग फर्नीचर. सेम एज इट इज लैंड एंड बिल्डिंग की ओपनिंग वैल्यू गिवन कितनी है, 86,000, और उसमें से हम माइनस करेंगे डेप्रिशिएशन किस रेट से, एट द रेट ऑफ 5%, दैट इज इन 4,300. ये सब याद होगा आपको, हम लोगों ने प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में डेबिट किया था. तो इन सारी चीजों को हम रिलेटेड एसेट में से क्या कर देते हैं, माइनस कर देते हैं. सो क्लोजिंग लैंड एंड बिल्डिंग इज 81,700. नेक्स्ट विल बी इन्वेस्टमेंट. क्वेश्चन में इन्वेस्टमेंट गिवन था इन द ट्रायल बैलेंस डेबिट साइड. So the investment is 12,000, और उसमें add करेंगे interest. Interest हमें receive करना था investment पे at the rate of 6%, that is in 720. Now investment is 12,720. Now data, cash, patent and closing stock is also given in the question. So the data पे कोई adjustment नहीं था, so normal data will be a 12,000. ओके, एंड कैश विल बी अ 6,000. कैश में कोई अप्स एंड डाउन्स नहीं आया था, सो कैश विल बी अ 6,000. पेटेंट्स विल बी अ 8,000. पेटेंट्स विल बी अ 8,000. एंड क्लोजिंग स्टॉक विल बी अ 4,000. सो यू कैन सी दैट मैंने सारे आइटम्स विच आर गिवन इन द ट्रायल बैलेंस ऑफ दिस क्वेश्चन उसको पहले राइट डाउन किया. एंड almost the adjustment, you can see that these are the adjustment, interest on capital, interest on drawing, unexpired rent, depreciation on furniture, depreciation on land and building, interest accrued on investment, as well as the closing stock. These adjustment are also shown in the trading and profit and loss account, as well it will affect the balance sheet of the sole proprietorship. So you can see that
we prepared the balance sheet according to the format, and after that हम क्या करेंगे, at the end of this question हम इन सारी चीजों को add करेंगे, और अगर ये दोनों balance sheet का दोनों side equal आ जाता है so it will be known as an correct balance sheet, और अगर difference आता है तो it will be known as the incorrect answer. It means आपने trading में profit and loss में या balance sheet में कुछ ना कुछ गड़बड़ किया है, but according to the me the liability side, total of the liability side is 1,45,890, whereas in the asset side the total of the assets 1,45,890. So this is the balance sheet of this question, and you can see that in today's video firstly we revised the trading and profit and loss account of Messrs Raj, and you can see that how we calculate the gross profit and net profit of this question. And thereafter you can see that जो आपका होमवर्क था उसको आपने देखा कि कैसे मैसर्स राज अपना बैलेंस शीट प्रिपेयर करते हैं, और आई होप कि मैक्सिमम स्टूडेंट के आंसर सही आए होंगे. कुछ छोटी मोटी मिस्टेक अगर आपसे हुई होंगी तो वो आपके एडजस्टमेंट से रिलेटेड हुई होंगी. ओके, सो प्लीज नोट डाउन ऑल द थिंग्स इन योर कॉपी प्रॉपरली, एंड देयर आफ्टर वी विल मूव टू द नेक्स्ट टॉपिक, नेक्स्ट एडजस्टमेंट ऑफ दिस चैप्टर. So now we discussed almost the 15 adjustment in the last few videos, in the last 10 to 12 videos you can see that. So now we have to move to the one of the most important adjustment of this chapter, that is in goods and service tax. Most of the student ने ये सोचा कि गुड्स एंड सर्विस टैक्स क्या फाइनेंशियल स्टेटमेंट विथ एडजस्टमेंट में से एक्सक्लूड हो गया है. नो, ऐसा कुछ भी नहीं. सो ऑलमोस्ट वी डिस्कस्ड अ लॉट्स ऑफ एडजस्टमेंट, बट नाउ वी हैव टू मूव टू द नेक्स्ट एडजस्टमेंट, दैट इज इन गुड्स एंड सर्विस टैक्स, शॉर्ट में हम लोग क्या बोलते हैं, जीएसटी. सो वॉट इज द इफेक्ट ऑफ गुड्स एंड सर्विस टैक्स ऑन द फाइनेंशियल स्टेटमेंट ऑफ सोल प्रोप्राइटरशिप, लेट्स वी डिस्कस अबाउट इट. Firstly, you know very well what is in goods and service tax. Indirect tax levied or charged on the product and services will be known as the GST. Yani jab bhi koi bhi manufacturer ya koi bhi producer apne business se kisi product ko sell karta hai ya phir service provide karta hai, to us product ko provide karne mein ya service ko provide karne mein use kya charge karna padta hai, goods and service tax. नाम से ही क्लियर है, गुड्स पे और सर्विस पे हम क्या लगाते हैं, टैक्स लगाते हैं. और उसपे जो जनरल एंट्रीज थी, यू कैन सी दैट हम लोगों ने ऑलरेडी जनरल वाले चैप्टर में पढ़ा हुआ है कि दे आर बेसिकली टू टाइप्स ऑफ द जीएसटी, थ्री टाइप्स ऑफ द जीएसटी. इफ वी टेक द ट्रांजेक्शन विद इन इन स्टेट, अगर हम कोई भी ट्रांजेक्शन करते हैं स्टेट के अंदर, सो इन दिस सिचुएशन दे आर बेसिकली टू टाइप्स ऑफ द जीएसटी आर इम्पोज, CGST and SGST. Within a state मतलब if you are purchase or sale of the goods within in UP, so UP के केस में you have to pay the CGST and SGST. और GST का मान लीजिए rate है 12%, so you have to pay the 6% CGST and 6% SGST. Okay? And if you are doing a transaction within outside the state, state के बाहर, अगर आप state के बाहर कोई transaction करते हैं तो situation में आप पे GST charge होता है, that is the IGST. The full form of the IGST is integrated goods and service tax. So now हम इन सब के बारे में discuss करेंगे कि इनका nature क्या होता है, इसे हम अपने balance sheet में कैसे show कराते हैं. बेसिकली इनका जो नेचर होता है वो इनके क्लासिफिकेशन पे डिपेंड नहीं करता. अगर आपने विद इन स्टेट ट्रांजेक्शन किया तो सीजीएसटी एंड एसजीएसटी चार्ज होगा, अगर आपने आउटसाइड द स्टेट ट्रांजेक्शन किया तो उस पर आईजीएसटी चार्ज होगा. बट दिस इज नॉट अ कॉन्क्लूसिव प्रूफ कि सीजीएसटी एसजीएसटी डेबिट होगा, क्रेडिट होगा, लाइबिलिटी होगा कि एसेट्स होगा. इट इज टोटली डिपेंड ऑन द नेचर ऑफ सच गुड्स एंड सर्विसेज.
तो ये बात पहले याद रख लो कि बेसिकली जो जीएसटी का टाइप्स होता है या क्लासिफिकेशन होता है या नेचर होता है वो दो तरह से होता है. फर्स्ट, आइदर वी रिसीव द जीएसटी और पेड द जीएसटी. आइदर वी रिसीव द जीएसटी और पेड द जीएसटी. या तो हम जीएसटी पे करेंगे या जीएसटी रिसीव करेंगे. इफ यू रिसीव द जीएसटी, अगर हम जीएसटी रिसीव करते हैं तो इट विल बी नोन एज द, यस इट विल बी नोन एज द इनपुट जीएसटी. इफ यू पे द जीएसटी इट विल बी नोन एज द, सॉरी इफ यू रिसीव द जीएसटी इट विल बी नोन एज एन आउटपुट जीएसटी. सॉरी फॉर द मिस्टेक. एंड इफ यू पे द जीएसटी इट विल बी नोन एज एन इनपुट जीएसटी. यानी अगर आपने जीएसटी रिसीव किया तो आउटपुट जीएसटी, और अगर आपने जीएसटी पे किया तो इनपुट जीएसटी. और जब भी हम जीएसटी पे करते हैं तो उसको हम कहां शो करते हैं? इन द एसेट साइड ऑफ द बैलेंस शीट. और अगर हम जीएसटी रिसीव करते हैं तो उसे हम कहां शो करते हैं? लायबिलिटी में शो करते हैं. तो ये कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट है. पहला तो जीएसटी का नेचर, जीएसटी टाइप्स क्या होते हैं. इफ वी आर डूइंग द ट्रांजेक्शन विद इन अ स्टेट सो इट विल बी नोन, तो उसमें हम लोग सी जीएसटी जीएसटी चार्ज करते हैं. और अगर आउटसाइड द स्टेट होता है तो हमारा आई जीएसटी चार्ज होता है. इफ यू आर टॉकिंग अबाउट द नेचर ऑफ जीएसटी, सो अगर हम जीएसटी रिसीव करेंगे सो इट विल बी नोन एज एन आउटपुट जीएसटी, और पे करेंगे तो इनपुट जीएसटी. और आउटपुट जीएसटी को हम लायबिलिटी साइड शो करते हैं बैलेंस शीट में, और इनपुट जीएसटी को हम एसेट साइड शो करते हैं. ओके, तो ये कुछ समरी है, उसे नोट कर लीजिए. Now, in the next video, we will discuss the detailed information about the next adjustment, that is in goods and service tax. आज के वीडियो में इतना ही. I hope today we cleared all the things very easily. आज के लिए इतना ही. Thank you. Thanks a lot and take care.